एक्सोबायोग्राफ़ीज़ चैनल में खुश आमदीद आज हम इस वक्त इस्तेमाल होने वाली सरफ़हरिस्त उभरती हुई टेक्नोलॉजीज के बारे में बात करेंगे मसनू जहानत जदीद एआई के बीज फलसफियों के जरिया लगाए गए थे जिन्होंने इंसानी सोच के अमल को अलामतों के मैकेनिकल हीरा फेरी के तौर पर बयान करने की कोशिश की ये काम 1940 की दहाई में क़ाबिल प्रोग्राम डिजिटल कंप्यूटर की ईजाद पर मुंतज हुआ एक मशीन जो रियाजियाती इस्तला के तजरीदी जौहर पर मबनी थी ए आए तहकीक़ के शोबे की बाकायदा बुनियाद के मौसम गर्मा के दौरान डॉट मोत कॉलेज यूएसए के कैंपस में मनदा एक वर्कशॉप में रखी गई थी एलन टूरन वो पहला शख्स था जिसने इस शोबे में काफ़ी तहक़ीक़ की जिसे इसने मशीनी जहां कहा एआई के इब्तदाई दिनों से कुछ कंप्यूटर साइंस साइंसदानों ने मशीनों को इंसानों की तरह जहीन बनाने की कोशिश की है पहला एआई आई निज़ाम जिसका तस्करा किया गया था थीसिस था जिसे क्लाड शनन ने 1950 में बनाया था ये एक रिमोट कंट्रोल माउस था जो भूलबलिया से निकलने का रास्ता तलाश करने के काबिल था और उसका रास्ता याद रख सकता था सात दहाइयों में ए की सलाहियतों ने एक तवील सफ़र तय किया है ए आई सिस्टम्स की ज़बान और तस्वीर की शनाख्त की सलाहियतें बहुत तेज़ी से तैयार हुई हैं सिर्फ दस साल पहले कोई मशीन काबिल एतमाद तरीके से इंसानी सतह पर जबान या तस्वीर की शनाख्त फ़राहम नहीं कर सकती थी लेकिन जैसा कि चार्ट जाहिर करता है ए आई सिस्टम्स मुस्तकिल तौर पर ज़्यादा काबिल हो गए हैं और अब उन तमाम डवमेंस में टेस्टों में इंसानों को शिकस्त दे रहे हैं कंप्यूटर प्रोसेसिंग की रफ़्तार और मेमोरी की सलाहियत में मुसलसल तरक्की के बावजूद अभी तक कोई ऐसा प्रोग्राम नहीं है जो वसीतर डबमेंस पर रोजमर्रा के इल्म की ज़रूरत वाले कामों में मुकम्मल इंसानी लचक से मुमासिल हो दूसरी तरफ कुछ प्रोग्रामों ने कुछ मखसूस कामों को अंजाम देने में इंसानी माहरीन और पेशावर अफराद की कारकरी की सतह हासिल कर ली है ए आई का इस्तेमाल रोजमर्रा के मुख्तलिफ तरीकों में किया जाता है जिनमें चेहरे की शनाख्त के सॉफ्टवेयर, ऑनलाइन शॉपिंग अल्गोथम सर्च इंजन डिजिटल असटेंट्स जैसे सिरी और इलिकसा तर्जमे की खदमात कारों पर खुदकार हिफाजती अफाल साइबर सिक्योरिटी एयरपोर्ट बॉडी स्कैनिंग सिक्योरिटी पोकर खेलने की हिकमत अमली और सोशल मीडिया पर गलत मालूम के खिलाफ जंग एआई को जदीद वेब सर्च इंजनों में भी इस्तेमाल किया जाता है मिसाल के तौर पर गूगल सर्च सिफारिशी निज़ाम यूट्यूब एमेज़ोन और नेटफ्लिक्स के जरिए इस्तेमाल किया जाता है इंसानी तकरीर के जरिए बातचीत करना मिसाल के तौर पर गूगल असिस्टेंट सिरी और खुद मुख्तार गाड़ियां मिसाल के तौर पर तख्लीकी और तख्लीकी टूल्स मिसाल के तौर पर और ए आई आर्ट और हिकमत अमली के खेलों में माफोक अलफरत खेल और तज़िया, मसलन शतरंज और गो एआई मुआरों और मीशतों को तब्दील कर रहा है ये पैदावारी फवाद पैदा करने बहबूद को बेहतर बनाने और आलमी चैलेंजों जैसे कि मौसमियाती तब्दीली वसाइल की कमी और सेहत के बहरानों से निमटने में मदद करने का वादा करता है एआई उन कामों को खुदकार कर सकता है जो पहले इंसानों के जरिया अंजाम दिया गया था मशीन लर्निंग और डीप लर्निंग अल्गोथम के जरिए ए सिस्टम डेटा से सीख सकते हैं और वक्त के साथ साथ अपनी कारकर्दगी को बेहतर बना सकते हैं ए से चलने वाले निज़ाम पेचीदा फ़ैसला साजी के अमल में मदद कर सकते हैं और कीमती बसीरत फराहम कर सकते हैं जिसे इंसान नज़रअंदाज कर सकते हैं ए आई तालीम सेहत की देखभाल और साफ पानी तक रसाई को बेहतर बनाने में मदद कर सकता है और मौसमिया तब्दीली गर्बत और भूख के खिलाफ जंग में भी मदद कर सकता ए आई और पैदावारी सलाहियत को बेहतर बनाकर मुआशरे को अहम फ़वाद पहुंचाने की सलाहियत रखता है थका देने वाले कामों को खुदकार बनाकर तेज़ी से फैसला साजी में सहूलत फराहम करके और ऑपरेशंस को बेहतर बनाकर ए आई टेक्नोलॉजी कारोबारों और सनतों को एक इंतहाई मसाबकती दुनिया में फलने फूलने के काबिल बना सकती है ए आई तकनीकी जिद्दत तराजी सनतों को नई शक्ल देने अमल में इनक़लाब लाने और जो मुमकिन है इसकी दोबारा वजाहत करने में सबसे आगे है ए आई का मुस्तबिलसलसल बहाव में है ए आई हर सनत को तब्दील कर रहा है और मुआरे को उन तरीकों से मुतासर करेगा जिनको हम अभी समझना शुरू कर रहे आओ इक्कीसवें सदी में मसनू जहानत का बढ़ता हुआ इस्तेमाल समाजी और इकतदी तब्दीली को मुतासर कर रहा है जिससे ऑटोमेशन में इजाफा डेटा पर मबनी फैसला साजी और मुख्तफ इकतसादी शुभों और जिंदगी के शुभों में ए आई सिस्टम्स के इंजमाम रोजगार की मंडियों सेहत की देखभाल को मुतासर कर रहे हैं हुकूमत सनत और तल अगली बहस जारी है ब्लाक चीन टेक्नोलॉजी इसकी इब्तदा का पता दो साइंसदानों डब्ल्यू स्काट सिटोनीटा और स्टिवर्ट हीबर एक हजार नौ सौ इक्यानवे में उन्होंने डिजिटल दस्तावेज़ों को टाइमस्टैम्प करने के लिए एक निजाम मुतारफ कराया ताकि उनके साथ छेड़छाड़ गलत तारीख ना हो इस सिस्टम ने कर्पिटोग्राफी को बिलाक्स की जंजीर में टाइम दस्तावेज़ों को जखीरा करने के लिए इस्तेमाल किया एक में उन्होंने को शामिल करने के लिए अपने सिस्टम को अपग्रेड किया जिससे कई दस्तावेजात को एक ब्लाक में जमा करने की इजाजत मिली दो में एक फर्दा ग्रुप जिसे स्टोशी नाकामोटो के नाम से जाना जाता है ने पहली ब्लॉकचेन का तस्वर किया नाकामोटो ने मेरकल ट्री के मॉडल में तरमीम की और एक ऐसा निजाम बनाया जो ज्यादा महफूज है और डेटा एक्सचेंज की महफूज तारीख पर मुश्तमिल है नाकामोटो के निजाम ने टाइम स्टीमपिंग के एक हम मरतबा से हम मरतबा नेटवर्क की पैरवी की और ब्लाक की रेड़ की हड्डी बन गई 2009 में नाकामोटो ने टेक्नोलॉजी के बारे में पहला वाइट पेपर जारी किया जिसमें ये तफसीलात फराहम की गई कि डिजिटल एतमाद को बढ़ाने के लिए टेक्नोलॉजी किस तरह अच्छी तरह से लैस्त तब से बलाक चीन टेक्नोलॉजी ने तरक्की की है और क्रपिटो करेंसियों से आगे बहुत सी एप्लीकेशंस में अपना रास्ता तलाश कर लिया है आज बलाक चीन टेक्नोलॉजी इक्कीसवीं सदी की सबसे बड़ी इख्तरात में से एक है जिसका मालियाती से लेकर मैनुफैक्चरिंग के साथ साथ तालीम तक मुख्तलिफ शुबों पर असर पड़ता है जैसे जैसे बलाकचीन तैयार होता है ये विकनद्रकुरत मालियात के मजीद इस्तेमाल माहौल दोस्त तर्ज अमल और दुनिया भर में कनेक्शन जैसी चीजें पेश करता है बिटकॉन और जैसी के लिए बुनियादी टेक्नोलॉजी है सेहत की देखभाल के शोबे में इसका इस्तेमाल मरीजों के रिकॉर्ड के महफूज और मवसर इंतजाम मुनशियात का पता लगाने और क्लिनिकल ट्रायल्स के लिए किया जा सकता फिनांस और बैंकिंग के शोबे में ब्लाक चीन अदायगियों को हमवार कर सकता है धोखादही को कम कर सकता है और नई मालियाती मसनूआत मुतारफ करा सकता सप्लाई चीन के डोमेन में ब्लाक चीन टेक्नोलॉजी सप्लाई चें्स में शफाफियत और ट्रेसइबिलिटी को बढ़ा सकती है ब्लाक चीन डिजिटल शनाख्तों के लिए एक महफूज़ फ्रेमवर्क भी फ़राहम कर सकता है इस तरह शनाख्त की तस्दीक में मदद करता है टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल समार्ट कॉन्ट्रैक्ट्स में किया जाता है जो कि कोड में बराह रास्त लिखी गई शराइ के साथ खुद खुदसाख्ता माहदे होते हैं इंटरनेट ऑफ थिंग्स के मैदान में आलात के दरमियान रबते के लिए एक महफूज और काबिल तोसी वर्क फराहम कर सकता है बलाचीन टेक्नोलॉजी विकनुद्री कुरत को काबिल बनाती है क्योंकि यह एक पीर टू पेयर नेटवर्क पर काम करती है और मरकजी अथॉरिटी की जरूरत को ख़त्म करती है सिक्योरिटी ब्लॉकचेन टेक्नोलॉजी के मैदान में कर्पेटोग्राफिक हिशिंग का इस्तेमाल किया जाता है जिससे ये इंतहाई महफूज है टेक्नोलॉजी शफाफियत को काबिल बनाती है क्योंकि लेन देन तमाम नेटवर्क के शुर्का को नजर आता है शफाफ़ियत को बढ़ाती है ब्लॉकचेन टेक्नोलॉजी नाकाबिल तब्दीली को काबिल बनाती है यानी एक बार ब्लॉकचेन में डेटा रिकॉर्ड होने के बाद इसे तब्दील नहीं किया जा सकता टेक्नोलॉजी कारकर्दगी को काबिल बनाती है क्योंकि ये बीचवानों की जरूरत को दूर करती है लेन दिन को तेजतर और ज्यादा मसर बनाती है टेक्नोलॉजी तीसरे फरीक की जरूरत को खत्म करके लागत में कमी को काबिल बनाती है ये कारोबार के अखराजा को कम करती है ब्लाक चीन टेक्नोलॉजी से तो की जाती है कि वो मुख्तफ सनतों में लहरें पैदा करती रहेगी नए मौे और चैलेंजेस पैदा करेगी इसे एक स्मार्ट सोसाइटी तैयार करने के लिए इस्तेमाल किया जा रहा है जिसमें गैर मुस्तहकम गैर यकीनी और पेचीदा कारोबारी सियाक व सबाक में एप्लीकेशन सिक्योरिटी और कारकरदगी के लिहाज से ए के साथ के इतिहाद से फ़ायदा उठा रही है इस टेक्नोलॉजी की पूरी सलाहियत को दरियाफ्त करना बाकी है इसका दायरा करपिटोकर में इसके इब्तदाई इतलाक़ से कहीं ज्यादा है अगली बहस जारी है अब आइए के तस्वर की तरफ बढ़ते हैं ये अल्फाज तरक्की और ऑपरेशंस का मजमूआ है ये सॉफ्टवेयर डेवलपमेंट और आईटी ऑपरेशंस को मरबूत और खुदकार बनाने के तरीकों और आलात का मजमुआ है का तस्वर 2000 की दहाई के आखिर में सॉफ्टवेयर डेवलपमेंट में तरक्की और ऑपरेशंस टीमों के दरमियान ताउन और कारकरदगी की बढ़ती हुई जरूरत के जवाब के तौर पर सामने आया इतला सबसे पहले पैट्रिक दबॉस बेल्जियम के एक कंसल्टेंट ने वजह की थी जिसने में बेल्जियम के गेंट में पहली कॉन्फ्रेंस का इनका किया तैनाती और ऑपरेशन के तस्वरत के साथ सॉफ्टवेयर की तरक्की के तरीकों को यकजा करने की तजावीज अस्सी की दहाई के आखिर और नब्बे की दहाई के अवाइल में जाहिर होना शुरू हो दो हजार सात और दो हजार आठ के आसपास सॉफ्टवेयर डेवलपमेंट और इट कम्युनिटीज के अंदर उन लोगों की तरफ से खदशात का इजहार किया गया था कि दोनों सनतों के दरमियान अलहदगी सनत के अंदर एक मोहलिक सतह की खराबी पैदा कर रही है डी ओप्स को अक्सर सकाफती नुक़ नजर के तौर पर कहा जाता है ये टीम को बाइख्तियार बनाने क्रास टीम मवासला और ताउन और टेक्नोलॉजी ऑटोमेशन पर जोर देता है डी ओप्स मॉडल के तहत डेवलपमेंट और ऑपरेशंस टीमें अब सालिड नहीं हैं बाज़ बाज़ात ये दोनों टीमें एक ही टीम में ज़म हो जाती हैं जहां इंजीनियर्स पूरे एप्लीकेशन लाइफ साइकिल पर काम करते हैं डेवलपमेंट और टेस्ट से लेकर तैनाती और ऑपरेशंस तक और उनके पास कसीर शोबा महारत की एक हद होती है टीमें अमल को खुदकार और तेज़ करने के लिए टूल्स का इस्तेमाल करती हैं जिससे विश्वसनीयता बढ़ाने में मदद मिलती है एक टूल चीन टीमों को के अहम बुनियादी असूलों से निमटने में मदद करता है जिसमें मुसलसल इंजमाम मुसलसल तरसील ऑटोमेशन और ताउन शामिल है की तरक्की का मरहला वो है जहां सॉफ्टवेयर की तरक्की के तमाम बुनियादी काम होते हैं इनपिट के तौर पर ये आम तौर पर टास्क असाइनमेंट्स की शक्ल में मौजूदा तकरार के मनसूबों में लेता है फिर ये सॉफ्टवेयर के नमूने तैयार करता है जो अपडेट करदा फालियत को जाहिर करता है एक ऐसा अमल है जो सॉफ्टवेयर डेवलपमेंट और इट ऑपरेशंस के दरमियान अमल को खुदकार बनाता है जिससे वो सॉफ्टवेयर को मजीद मौसर और मुसलसल तैयार करने जांचने और रिलीज करने के काबिल बनाता है ये सॉफ्टवेयर डेवलपमेंट टीम और आई टी ऑपरेशंस के दरमियान ताउन इंजमाम और मौसलत की हौसला अफजाई करता है सॉफ्टवेयर डवेलपमेंट लाइफ साइकिल को बरकरार रखता है ये अपने पूरे मंसूबे के दौरान एप्लीकेशन लाइफ साइकिल को मुतासर करता है तैयार करता है डिलीवर करता है और मराहल को चलाता है ये ऐप्स की तेज तर और हमवार तरक्की की इजाज़त देता है और तैनाती को भी आसान बनाता है एप्लीकेशंस की तेज़तर तर तरक्की और तैनाती को काबिल बनाता है एक मुस्तकम ऑपरेटिंग माहौल फराहम करता है जहाँ बुनियादी ढांचे का तसवर बतौर ज़ाबता एक मुस्तहकम माहौल को बरकरार रखने में मदद करता है। डेवपस काबिल बनाता है खुदकार तैनातियाँ और मीरी पैदावारी माहौल तैनातियों को काबिल पेशिंगोई बनाते आप मुसर फ़ैसला साजी शफाफियत को बेहतर बनाती है जिससे टीमों के ताउन में मदद मिलती ही नकाइस का फौरी पता लगाना और दुरुस्त करना के तरीकों से प्रोडक्ट का मैार बेहतर होता है पैदावार की कम लागत का बाइस बन सकते हैं कारकर्दगी को बेहतर बनाकर आमदनी में इजाफा का बाइस बन सकते हैं का एक शानदार और उम्मीद अफजा मुस्कबिल है कि अमली एप्लीकेशंस में रोज बरोज इजाफा हो रहा है मार्केट के 2026 तक दो अशारिया नौ बिलियन अमरीकी डॉलर तक पहुँचने की उम्मीद है पेशावर अफराद के लिए मार्केट में मुख्तल किरदार दस्तियाब हैं जैसे इंजीनियर प्लेटफॉर्म इंजीनियर बिल्डिंग इंजीनियर वगैरह को क्लाडबा और कंटेराशन में इस्तेमाल किया जा सकता है मसनू जहानत का इस्तेमाल करते हुए उसे ऑटोमेशन में इस्तेमाल किया जा सकता है आइए माइक्रो सर्विसेज आर्किटेक्चर पर गुफ्तगू करें ये अक्सर माइक्रो सर्विसेज में मुख्तसर कर दिया जाता है यह खदमत पर मबनीफन तामीर के साख्ती अंदाज का एक किस्म है ये एक आर्किटेक्चरल पैटर्न है जो हल्के वजन के प्रोटोकॉल के जरिए बातचीत करते हुए ढेले जोड़े हुए उम्दा खदमात के मजमुआ के तौर पर एक एप्लीकेशन का अहतमाम करता माइक्रो सर्विसेज की असलाह सबसे पहले डॉक्टर ने वजह की थी पीटर रॉजर्स 2005 में और इब्तदाई तौर पर वेब सर्विसेज के नाम से जाना जाता था इस वक्त माइक्रो वेब सर्विसज के पीछे बुनियादी ड्राइवर वाहिद बड़े मूनवली थक डिजाइनों को मुत्द आजाद अज्जा स्लैश प्रोसेस में तोड़ना था इस तरह कोड बीस को मजीद दानेदार और काबिल इंतजाम बनाना था मई दो हजार ग्यारह में सॉफ्टवेयर आर्किटेक्ट्स के लिए वीनस के करीब एक वर्कशॉप में लोगों ने एक आर्किटेक्चरल स्टाइल को बयान करने के लिए लफ्स माइक्रो सर्विस इस्तेमाल किया जिनमें से कई ने हाल ही में दरियाफ्त किया थे मई 2012 में उन्होंने फ़ैसला किया कि माइक्रो सर्विसेज इस काम के लिए मौज़ों तरीन नाम है जो वो कर रहे थे और इसे रस्मी तौर पर अपनाया माइक्रो सर्विसेज आर्किटेक्चर एप्लीकेशंस को छूटी आज़ाद खिदमत में तकसीम करने के काबिल बनाता है हर एक काबिल तैनाती और अपने तौर पर तोसी पज़ीर तरक्की में चुस्ती और लचक को फ़रोग देता है ये मुख्तलफ़ के लिए ज़िम्मेदार छूटी टीमों की तरक्की को फ़रोग देता है जिसके नतीजे में मौसर तैनाती के अमल और सर्विस की दरियाफ्त होती है माइक्रो सर्विसेज आर्किटेक्चर का इस्तेमाल किसी एप्लीकेशन को उन खदमा के मजमूए के तौर पर तश्कील देने के लिए किया जाता है जो छोटी खुदसाख्ता और काबिल तैनाती है ये पेचीदा और बड़ी एप्लीकेशन्स की मतवा तेज और काबिल एतमाद तरसील की सहूलत फ्राहम करता है ये माइक्रो सर्विसेज आर्किटेक्चर डायग्राम और सर्विसेज को आजादाना तौर पर बनाने तैनात करने और बरकरार रखने का फ्रेमवर्क फराहम करता है माइक्रो सर्विसेज आर्किटेक्चर का इस्तेमाल काबिल तोसी मवाद के इंतज़ाम के निजाम सी डेटा पर मबनी एप्प्लीशंस वेबसाइट की मुंतकली फंक्शनल पेचीदगी से निपटने और तकसीम शा तरक्याती टीमों में होता है माइक्रो सर्विसज आर्किटेक्चर एप्लीकेशंस की तेज तर तरक्की और तैनाती को काबिल बनाता है ये हर सर्विस को आज़ादाना तौर पर काम करने की इजाज़त देकर ग़लती की तन्हाई को बेहतर बनाता है ये टीमों को मुख्तलिफ खिदमात पर आज़ादाना तौर पर काम करने की इजाज़त देकर टीम की पैदावार सलाहियत को बढ़ाता है ये हर सर्विस को आज़ादाना तौर पर तैनात करने की इजाज़त देकर तेज़ी से तैनाती के वक्त को काबिल बनाता है ये हर सर्विस को आजादाना तौर पर स्केल करने की इजाज़त देकर लागत की कारकरदगी को बढ़ाता है माइक्रो सर्विसेज आज़ाद अज्जा के इम्तज़ाज के साथ एप्लीकेशन की तामीर को जांचना समझना और बरकरार रखना आसान बनाती हैं माइक्रो सर्विसेज आर्किटेक्चर के लिए अहम है क्योंकि ये तेज़तर तरक्की के चक्रों को फ़रोग देता है खतरे को कम करता है और स्केलबिलिटी और लचक को बेहतर बनाता है ये बड़े पैमाने पर मसनुआत बनाने और वर्कफलो और पैदावारी सलाहियत को बेहतर बनाने के लिए एक बेहतरीन हल है तकसीम शा टीमों को अक्सर माइक्रो सर्विसेज आर्किटेक्चर के साथ एप्लीकेशंस बनाना आसान लगता है ये रिवायती एक संगीफन तामीर का एक ज्यादा लचकदार और तो पजीर मुतबादल फ्राहम करता है और बड़े पैमाने पर निज़ाम बनाने वाली तनजीमों में वसी पैमाने पर अपनाया गया है अगर आपको ये वीडियो पसंद है तो लाइक और सब्सक्राइब करें और देखने का शुक्रिया